Good evening, my dear students. Welcome back to your class. My dear students, how are you now? After so many days, we are meeting, right? So, do you know which lesson we are going to start? What is the name of the lesson? Don't know. I'll say you. Our today's lesson is lesson number 6. And what is the name of the lesson? See, look on board. The name of the lesson is Water, a Precious Liquid. What is the name of the lesson? Water, a Precious Liquid. Precious means important, costly. Understood? Precious ka matlab kya hota hai? Costly. See, as you know that water is becoming scarce. Water आज के वर्ल्ड में बहुत कम होता जा रहा है. Because there are so many ways to waste water, but to come means for gaining water there is only one way, and that is rainfall. There is only one way. So how many ways are there? So in this today's lesson we will see how many ways are there to get water and how we can save the water, and we should reduce using water continuously. Means if you are brushing, you can open the tap. While you are brushing, the water goes down and that water is wasted. So in today's world, water is waste on a very large scale. So we should avoid wasting of water. We should save water, because water is life. As you know that in every work we need water. Water is required in every work. For bathing we need water, for cooking we need water, for cleaning we need water. Everything, water is used in everything. So we should save water and we should keep limited use. The water should be used in a very limited way. For example, if you are using 2 buckets for water, you for bathing, so you should use only 1 bucket. 1 bucket you can use for washing clothes. 1 bucket you can use to give water to the plants. Plants also need water. So in this way you can save water. Instead of using showers, you can use bucket, because using shower means using lot of water. That you can use only 1 bucket of water for bathing. So like this, many ways we will find to save water. Many ways we will find in the lesson to save water. So it is a good thing, don't you? Yes, it is a very good thing, and it is important for our life, for my life, for your life, for everyone's life. And it is important for our planet Earth also. So come, we will see in the lesson how many types are there to save the water. So come. So my dear students, before starting the lesson, let me tell you one thing. When I will read the lesson, what you will do? You will keep your finger on the line. This will help you to know that where I am reading. And you will keep your pencil in another hand. Why pencil? Because where we will find some hard words, we will underline it. See? And you will find the meaning of the hard words. You will write the hard words, you will learn the hard words, and you will find the meanings of the hard words also. Understood? So without wasting much of our time, come, we will start our chapter number 6. Water, a Precious Liquid. Now water. Water is very important for all life forms on the earth. It forms a major part of plants and animal bodies. It is essential for their growth and development. We can live without food for some times, but
cannot live without water for long. Water plays an important role in our life. So my dear students, as I have said you before, water is very precious. जैसे मैंने आपको पहले ही बताई हूँ, water बहुत ही ज़्यादा कीमती है और अपने life में बहुत important role play करता है. अपनी life में play करता है, earth पे, यानी कि earth में भी water बहुत ही ज़्यादा important है सभी के लिए. For all life forms, सबको पानी लगता है, plants को, animals को, human beings को. Got it? So it is a very important thing. It is a major part of our life, plants, animals, and our life also, human beings' life. If water is also essential for growth and development of the body. हमारी body के development के लिए water बहुत ज़्यादा compulsory है, क्योंकि हमारी body के एक एक cell में, एक एक part में water present रहता है. Even blood में भी, बॉडी के ब्लड में भी वाटर प्रेजेंट रहता है. सो वाटर प्लेज एन इम्पॉर्टेंट रोल इन आर लाइफ. हमारी लाइफ में वाटर बहुत ही ज़्यादा इम्पॉर्टेंट है और एसेंशियल भी है, क्योंकि हर काम में वाटर यूज होता है. अंडरस्टूड? नाउ नेक्स्ट, वाटर हेल्प इन द डाइजेशन ऑफ फूड. वेस्ट मटेरियल्स प्रोड्यूस इन द बॉडी आर डिजॉल्व इन वाटर एंड एक्सक्रिएटेड फ्रॉम द बॉडी एज यूरिन एंड स्वेट. एज यू नो दैट वाटर इज हेल्पफुल. जैसे मैंने अभी आपको पहले बताया है, अपनी बॉडी में वाटर बहुत ही ज़्यादा हेल्पफुल है और अपनी बॉडी के एक एक पार्ट में वाटर है. वाटर हेल्प फॉर डाइजेशन ऑफ फूड. वाटर हमें हेल्प करता है हमारे फूड को डाइजेस्ट करने में, मीन्स पाचन क्रिया में. वेस्ट मटेरियल प्रोडक्ट इन द बॉडी आर डिजॉल्व इन वाटर एंड एक्सक्रिएटेड फ्रॉम द बॉडी एज यूरिन एंड स्वेट. हमारी बॉडी के वेस्ट मटेरियल भी बाहर आते हैं यूरिन और स्वेट के थ्रू. अंडरस्टूड? वाटर प्रोवाइड्स होम्स फॉर मैनी एनिमल्स लाइक फिश, टर्टल एक्सेट्रा. एज यू नो दैट इन वाटर, इन रिवर्स, इन लेक्स, इन ओशंस मैनी एनिमल्स लिव, लाइक फिश, टर्टल, डॉल्फिन, शार्क, व्हेल, सील. सो वाटर इज़ देयर होम्स. जैसे सील, वाटर, ये सब हो गए, फिश, टर्टल, ये सब कहाँ रहेंगे? अगर वाटर ही नहीं रहेगा तो ये सब कहाँ रहेंगे? सो एक तरीके से वाटर इनका घर हो गया है. वाटर इज रिक्वायर्ड बाई प्लांट्स फॉर प्रिपेयरिंग देयर फूड. फॉर प्लांट्स ऑल्सो वाटर इज नीडेड. वाई फॉर प्लांट वाटर इज नीडेड? बिकॉज प्लांट प्रिपेयर देयर फूड बाई वाटर. Drinking, bathing, washing clothes, cooking food, cleaning and gardening. In this all work, water is used and water is essential. ये सारे काम करने में water की बहुत ज़्यादा use होती है और water के बिना ये सारे काम हो ही नहीं सकते. Now next we will see source of water. जैसे मैंने आपको बताया था हमारे पास कितने source है water आने के. So now we will see how many types we have for the source of water. First we will see rainfall, yani ki barish. Rainfall is the major source of water. It collects in oceans, seas, rivers, lakes and ponds. We cannot use the water of oceans and seas because it's salty. We use fresh water from rivers, lakes and ponds. See, as I have said you before, the main source of the water is rainfall. As rainfall comes, the water gets collected in the river, your river, little river, ponds, lakes and seas. We cannot use the water of oceans. हम समुद्र का पानी नहीं यूज कर सकते. क्यों नहीं यूज कर सकते? क्योंकि वो बहुत ही ज्यादा खारा रहता है, means salty रहता है, इसलिए हम उसका पानी नहीं यूज़ कर सकते. हम रिवर, लेक्स, पॉन्ड्स का पानी यूज़ कर सकते क्योंकि वो फ्रेश रहता है, रेनफॉल के थ्रू आता है. सो इट इज़ सेफ. नाउ सी नेक्स्ट पेज. रेन वाटर इज ऑल्सो फाउंड अंडर द ग्राउंड. दिस वाटर इज कॉल्ड ग्राउंड वाटर. वी यूज वेल्स एंड हैंड पम्प्स टू टेक आउट ग्राउंड वाटर. सी द मेन सोर्स ऑफ रेन वाटर इज ग्राउंड.
ग्राउंड मीन्स जमीन में जो पानी जमा होता है। अब जमीन खोद खोद के हम पानी तो निकालेंगे नहीं, तो फिर हम कैसे निकालेंगे? वेल्स यानी कि कुआं, जो वेल्स बने रहते हैं उसमें से हम पानी निकाल लेंगे। कुएं में कहाँ से पानी आता है? अंडरग्राउंड मतलब जमीन के नीचे से। एंड हैंड पंप को इस तरीके से वो फिट किया जाता है कि ज़मीन के कितने नीचे का पानी हम हैंड पंप को दबा दबा के यूज़ कर सकते हैं। सो ग्राउंड वाटर इज ऑल्सो यूज। सो नाउ यू विल सी नेक्स्ट। इन सम प्लेसेस वाटर बर्स्ट आउट फ्रॉम अंडर द ग्राउंड, दिस आर कॉल्ड स्प्रिंग्स। सम स्प्रिंग्स मे ऑल्सो बी हॉट। नाउ स्प्रिंग्स, स्प्रिंग्स का मतलब क्या? कोई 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 जगहों पे ज़मीन में से पानी बर्स्ट होता है, यानी कि ज़मीन में से निकलता है पानी। और वो पानी कैसा हो सकता है? पानी वो ठंडा भी हो सकता है और हॉट यानी कि गर्म भी हो सकता है। अब ये हॉट और ठंडे पानी को हम क्या बोलेंगे? स्प्रिंग्स। किसको हम स्प्रिंग्स बोलेंगे? जो पानी ज़मीन से नीचे ऐसे निकल के आता है। सी इन द पिक्चर, ये ठंडा पानी है एंड दिस इज हॉट, ये गर्म पानी है। सो नेक्स्ट, वी ऑल्सो गेट वाटर फ्रॉम स्नो। वैन द स्नो ऑन द टॉप ऑफ द माउंटेन्स मेल्ट, इट फ्लोज डाउन एंड फॉर्म्स रिवर। हमें पानी एक और तरीके से आ सकता है, वो है स्नो यानी कि बर्फ। पहाड़ों पे जो बर्फ जमी रहती है, बहुत ज़्यादा गर्मी होने से अगर वो बर्फ पिघल जाए तो वो एक रिवर फॉर्म कर लेती है। बर्फ़ को पिघलाओ तो पानी बनता है ना। सो अगर माउंटेंस की बर्फ स्नो अगर पिघल जाए तो वो एक रिवर में फॉर्म हो जाती है। अंडरस्टूड? नाउ नेक्स्ट इज ड्रिंकिंग वाटर। नाउ ड्रिंकिंग वाटर, वाटर फ्रॉम लेक्स रिवर्स एंड पॉन्ड्स इज नॉट क्लीन इनफ टू ड्रिंक। इट कंटेन्स डर्ट एंड जर्म्स दैट कैन मेक अस फॉल सिक। सच वाटर इज अनफिट फॉर ड्रिंकिंग। वाटर दैट इज सेफ फॉर ड्रिंकिंग इज कॉल्ड पोर्टेबल वाटर। नाउ माई डियर स्टूडेंट्स, वॉट इज कॉल्ड पोर्टेबल वाटर? पोर्टेबल वाटर का मतलब क्या? पोर्टेबल वाटर वो है जो हमें पीने के लिए, ड्रिंकिंग के लिए सेफ रहता है। क्योंकि लेक रिवर में हम जाओ पानी पीने के लिए तो वो सेफ नहीं रहता। क्यों सेफ नहीं रहता? बहुत सारे एनिमल्स रिवर में जाते हैं नहाने के लिए, उसमें पॉटी कर देते, उसमें यूरिन कर देते और बहुत सारे गंदगी भी रहती है, तो वो सेफ नहीं रहता है। वो अगर पानी हम पिए तो वो बहुत जल्दी हम बीमार हो जाएंगे, वी कैन फॉल सिक। And such water is not used for drinking. So the water that is used for drinking is potable water. जो water हमें पानी पीने के लिए safe है उसको क्या बोलेंगे? Potable water बोलेंगे। Next is, this type of water is colorless. It has no smell or germs. We should boil water before drinking. It is safe to drink boiled water. सो माई डियर स्टूडेंट्स, वाटर इज कलरलेस। वाटर को कलर नहीं होता है, वाटर को स्मेल भी नहीं होता है और वाटर को टेस्ट भी नहीं होता है। सो वी शुड बॉयल वाटर बिफोर ड्रिंकिंग। हम एक काम कर सकते हैं, पानी को पीने से पहले उसको बॉयल कर सकते हैं। क्यों बॉयल करेंगे? बिकॉज बॉइलिंग किल्स ऑल द जर्म्स ऑफ द वाटर। बॉयल करने से वाटर के सारे जर्म्स हैं जो वो किल हो जाते हैं यानी कि डिस्ट्रॉय हो जाते हैं, फिर वो वाटर हम पी सकते हैं। सो दैट वाटर इज सेफ फॉर ड्रिंकिंग। नाउ स्टोरिंग वाटर, अब हम वाटर कैसे स्टोर कर सकते हैं? नाउ रेन वाटर कैन बी कलेक्टेड इन टैंक्स, ड्रम्स एंड बकेट्स। We can use this water for watering plants, cleaning cars and cleaning floors. Now storing rain water. जैसे मैंने आपको वीडियो में स्टार्टिंग में बताया था कि रेन वाटर को हम कैसे ही यूज़ करेंगे, तो हम रेन वाटर को स्टोर कर सकते हैं। We can store rain water in tanks, in drums, in buckets. जैसे बारिश होती है और बाहर खुले आसमान के नीचे, स्काई के नीचे हमने टैंक को रख दिया, तो उसमें धीरे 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 वाटर कलेक्ट होते रहेगा। ड्रम में भी होगा और बकेट में भी होगा। लेकिन ये जो वाटर कलेक्ट होगा वो हम कहाँ यूज़ कर सकते? ये हम
प्लांट्स को दे सकते हैं, वाटरिंग प्लांट्स, क्लीनिंग कार्स एंड क्लीनिंग फ्लोर्स, यानी कि घर में क्लीन करने के लिए हम यूज़ कर सकते हैं, हमारी चीज़ें क्लीन करने के लिए, मतलब ये सारा पानी हम क्लीनिंग करने के लिए यूज़ कर सकते हैं। फ्रॉम दिस वाटर वी कैन क्लीन आर थिंग्स। सो माई डियर स्टूडेंट्स, टर्न द पेज। नाउ हियर वी विल सी सेविंग वाटर, हाउ वी कैन सेव वाटर। नाउ वाटर इज प्रेशियस, वी शुड नॉट वेस्ट इट। नाउ एज आई सेड, वाटर इज प्रेशियस, प्रेशियस इज अ हार्ड वर्ड, सो कम वी विल अंडरलाइन। सो वाटर इज प्रेशियस, वी शुड नॉट वेस्ट इट। जैसे कि मैं बताई हूँ आपको, वाटर बहुत ज़्यादा कीमती है, उसको हमें वेस्ट नहीं करना चाहिए। वी कैन सेव वाटर इन मैनी वेज। नाउ वी विल सी हाउ वी कैन सेव आर वाटर। वी शुड टर्न ऑफ द टैप्स इमिडिएटली आफ्टर यूज। हमें हर बार टैप यानी कि नल यूज़ करने के बाद उसको अच्छी से टाइटली बंद कर देना चाहिए ताकि उसमें से पानी लीक ना हो। वी शुड नॉट स्पिल वाटर अननेसेसरीली। हमें वाटर अननेसेसरीली स्पिल नहीं करना चाहिए। वी शुड नॉट थ्रो अवे वेस्ट वाटर, इट कैन बी रीयूज्ड फॉर अदर पर्पस। यानी कि हमारा जो वेस्ट वाटर होता है, हमें उसको फेंकना नहीं चाहिए, वो अदर थिंग्स में भी रीयूज हो सकता है। द वाटर लेफ्ट ओवर आफ्टर वॉशिंग क्लोथ्स कैन बी यूज इन टॉयलेट्स। जैसे ही हम क्लोथ्स वॉश करते हैं, थोड़ा सा जो पानी बच गया है, उससे हम अपना बाथरूम, वॉशरूम, टॉयलेट्स ये सब यूज़ कर सकते हैं। इन दिस वे वी कैन यूज़ वाटर। अंडरस्टूड? सो हियर माई डियर स्टूडेंट्स, वी हैव कम्प्लीटेड आर टूडेज चैप्टर। सो माई डियर स्टूडेंट्स, अंडरस्टूड हाउ वी कैन सेव वाटर, हाउ वी कैन री यूज सम वाटर्स, एंड हाउ वी कैन स्टोर वाटर। आई थिंक यू आर हैव अंडरस्टूड इट। सो वाटर इज वेरी प्रेशियस, वाटर बहुत ही ज़्यादा प्रेशियस है, वी शुड नॉट वेस्ट वाटर। सो इट्स द टाइम टू टेक लीव, आई विल सी यू इन द नेक्स्ट वीडियो। टिल दैट टाइम स्टे सेफ, स्टे होम, स्टे हेल्दी, बी हैप्पी, डोंट ट्रबल योर पेरेंट्स, एंड प्लीज डू नॉट वेस्ट वाटर। ओके, बाय बाय, आई विल सी यू सून।